क्या आपने पहले कभी सोचा कि जब हम अपनी अंगुलियों को मोड़ते या खींचते हैं तो उनमें से ये आवाज क्यों आती है और ये आवाज किस चीज की है? कुछ लोग तो सोचते हैं कि ये आवाज हड्डियों के टकराने से होती है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि ये आवाज हड्डियों में मौजूद साइनोवियल फ्लूइड की है, जिसमें गैस के बुलबुले बनकर फूटते हैं। देखो होता क्या है, जब हम अपनी अंगुलियों को खींचते या मोड़ते हैं तो हड्डियों में दबाव कम होता है, जिससे साइनोवियल फ्लूइड में मौजूद CO2 गैस और नाइट्रोजन गैस के बुलबुले बनकर फूटते हैं और यही आवाज अंगुलियों को मोड़ने या खींचने पर आती है।